गाइस, तो यार एक बार फिर से हमारे पास है हमारी प्यारी पोटैटो कैनन और साथ ही साथ बुलेट प्रूफ ग्लास। जी हाँ, और ये वाला जो ग्लास है ये सच में और भी ज्यादा मजबूत और भी ज्यादा पावरफुल है। इसके अंदर यार सच बोलूं ना बहुत बहुत ज्यादा वजन है। साथ साथ आप इसकी मोटाई देख सकते हैं कि ये कितना ज्यादा मोटा है। लेकिन गाइस देखो यार, जब भी हम बुलेट प्रूफ ग्लास की वीडियो बनाते हैं ना, सच बोलूं बहुत खर्चा हो जाता है यार। सच बोल रहा हूँ, बहुत बहुत ज्यादा खर्चा हो जाता है, क्योंकि ये जो गिलास है ना सच में बहुत ज्यादा महंगे आते हैं। और वहां पर अगर आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं ना, तब बुरा लगता है यार, दिल से बुरा लगता है। तो गाइस यार ऐसा मत किया करो। आपको बस क्या है यार, वीडियो को लाइक ही तो करना होता है। तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब भी कर दिया करो। ओह माय गॉड।